हेलो वेलकम गाइस माय यूट्यूब चैनल डी आर मोबाइल वर्ल्ड्स। तो आज हमारे पास आया है एक इतना बड़ा सारा वूफर जिसमें हम आज चार्जिंग सॉकेट डालने वाले हैं। तो क्या क्या चुनौतियाँ हमारे सामने आती है तो इसको छेड़ के देखते हैं, अपन खोल के देखते हैं, जब भी तो हम सीखेंगे कुछ ना कुछ। तो इसमें चार्जिंग सॉकेट तो वही नॉर्मल जो मोबाइल वाला लगता है वही लगता है, वो इतना कोई भेद नहीं है। पर इसका सबसे ज़्यादा खोलने का भेद आप देख सकते हो कितना बड़ा है ये स्पीकर। तो हमें पहले ये एक दो और ये तीन और ये चार, ये चारों नट खोलते हैं और वीडियो बनाए रखते हैं। वीडियो को मैं ज़रा ज़रा सी स्किप ज़रूर करूँगा क्योंकि वीडियो ताकि ज़्यादा लंबी नहीं जाए। तो हम इसके नट खोलते हैं और फिर वीडियो में बने रहते हैं, वीडियो में बने रहिए आप भी। इसको खोल लिया है चारों नटों को, और अब हम इसमें से, हमें तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा इसमें, तो हम इन जिको को फ्री कर लेते हैं पहले। आप देख सकते हो गाइस कितनी बड़ी चुनौती है हमारे सामने आज। बंद कर दीजिए। बोल। हम इसको ज़्यादा बिखेरने वाले नहीं हैं, यहीं इसमें चार्जिंग सॉकेट लगा देंगे जिससे कि ना कि हमें परेशानी हो। हेलो गाइस, हमने इसमें चार्जिंग सॉकेट लगा लिया है। आप देख सकते हो नए तरीके का लगाया है इसमें चार्जिंग सॉकेट। और अब हम इसको पैक करके और चेक करते हैं, वीडियो में बने रहिए।